हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट कपसिल्स सिरप। आज हम बात करने वाले हैं कपसिल्स सिरप के बारे में। तो इसमें सबसे पहले हम जानेंगे कि इस सिरप के बेसिक यूज़ क्या होते हैं, कि इसके यूजेस क्या होते हैं, हम इसको किस कंडीशन में या किस डिजीज़ में सिरप को यूज़ कर सकते हैं। और उसके नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके आफ्टर यूज हमारी बॉडी पर क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं, वो हम जानेंगे। और नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके बेसिक वर्क के बारे में, कि ये किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क करती है या इसका क्या वर्क रहता है। ये इन सभी टॉपिक को हम आगे कवर करेंगे इस वीडियो में। या कह सकते हैं खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप या खांसी से तुरंत राहत देने वाली सिरप। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो गाइस, हम सबसे पहले बात करते हैं कप सिरप के मतलब वर्क के बारे में, कि इसका क्या वर्क रहता है। तो बेसिकली जो कप सिरप होती है, ये 3 मेडिसिन से मिलकर के बनी होती है। जिसमें से सबसे पहली जो मेडिसिन इसके अंदर होती है कॉम्बिनेशन में, जैसे कि डिफेनहाइड्रामाइन, और सेकेंड है अमोनियम क्लोराइड, और थर्ड है हमारे पास सोडियम साइट्रेट, जो खांसी से हमें रिलीफ दिलाता है, यानी कफ से रिलीफ दिलाता है। और डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक होती है, जो एलर्जिक रिएक्शन के सिम्टम्स लाइक जैसे नाक बहना, आँख से पानी आना, छींक आना, ये सभी कंडीशन में हमें रिलीफ देता है। अमोनियम क्लोराइड जो होती है एक एक्सपेटोरेंट है, जो कि वल्गम यानी कफ की चिपचिपाहट को कम करता है। और जो हमारी एयरवेज जो रूट होती है, ये वहाँ से हमारे बलगम हटाने में हमें हेल्प करता है। और सोडियम साइट्रेट सोडियम साइट्रेट एक क्लोराइट्रिक, जो कि बलगम कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालने में मतलब आसानी से हो जाता है, जिसके ज़रिए हमारी जो बलगम होती है जमी हुई, वहाँ से ईजिली ये उसको रिमूव आउट कर देता है। तो ये बेसिक यूज हमने आपको बताया है कपसिल्स सिरप के बारे में। सो अब हम जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, कि कपसिल्स सिरप के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं। तो जो सबसे पहला जो देखा जाता है इसमें साइड इफ़ेक्ट, ये स्टमक पेन होता है इनकी हल्का सा। इस सिरप को पीने के बाद में क्या होता है कि पेशेंट के बताते हैं कि स्टमक में हमारे पेन हो रहा है, यानी कि पेट में दर्द सा होता है, एलर्जिक रिएक्शन हो जाती हैं, डीजनेस, हल्का सा चक्कर सा आने लगता है, स्लीपिंग, यानी कि उनको इस सिरप को पीने के बाद में क्या होता है कि हल्की हल्की सी नींद सी भी आती है। तो ये सभी सिम्टम्स हमने आपको बताए हैं कपसिल सिरप के। सो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट इसके यूजेस के बारे में, कि इसको हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली कप सिरप जो प्रिस्क्राइब कर देते हैं हम इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, या कह सकते हैं वल्गम वाली कफ। हम इसको वल्गम कफ में भी दे सकते हैं, अगर किसी को बलगम आ रहा है तो उस कंडीशन में भी दे सकते हैं। और ड्राई कफ में भी हम इसको दे सकते हैं, अगर किसी का बलगम अंदर चिपका हुआ है तो उस कंडीशन में भी दे सकते हैं। ये क्या करता है, जो हमारे पास सोडियम साइट्रेट जो है वो हमारी बलगम जो चिपक जाती है उसको पतला करके बाहर निकालता है, रिमूव करता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।